हेलो एवरीवन, मैं हूँ डॉक्टर स्वर्णा और आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। ये मेरा फर्स्ट यूट्यूब वीडियो है और इस चैनल पे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज और उनके होम्योपैथिक रेमेडीज के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। कफ एंड कोल्ड ये एक बहुत ज़्यादा कॉमन कंडीशन है। सीजनल चेंजेस के टाइम ये प्रॉब्लम आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। लगभग हर एक घर में कोई खांस रहा है, कोई छींक रहा है, किसी को फीवर हो गया। तो चलिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानते हैं जिससे ये प्रॉब्लम ठीक किया जा सकता है। हमारी पहली मेडिसिन का नाम है एकोनाइट। सडन कंडीशंस के लिए एकोनाइट एक बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी माना जाता है। अचानक से कोई कंडीशन आ गई, आप घर से बाहर निकले और ठंडी हवा लग गई, कुछ ही देर बाद छींके आ रहे हैं, नाक से पानी आ रहा है, तो उस कंडीशन में एकोनाइट देना चाहिए। एकोनाइट के कफ की बात करें यानी कि खांसी की बात करें तो एकोनाइट का कफ बहुत ड्राई और लाउड रहता है। साथ ही साथ पेशेंट रेस्टलेस होता है और थ्रस्ट उनका बर्निंग थ्रस्ट रहता है। नेक्स्ट मेडिसिन है इलियम सेपा। इनिशियल स्टेजेस के लिए इलियम सेपा भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है। एलर्जिक कंडीशंस की वजह से अगर नाक बह रहा है, आंख से आंसू निकल रहे हैं, तो उस कंडीशन में हमें इलियम सेपा के बारे में सोचना चाहिए। नाक का जो पानी होता है वो बहुत ही ज्यादा एक्रीड होता है, जिसकी वजह से यह अपर लिप्स का एरिया जो है वो छिल जाता है। आंख का आंसू एक्रीड नहीं होता, वो ब्लेंड ही होता है, पेशेंट इरिटेट नहीं होता। इलियम सेपा का पेशेंट का जो एग्रावेशन होता है यानी कि तकलीफ जो होता है वो शाम के टाइम ज्यादा बढ़ता है। नेक्स्ट है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम तब दी जाती है जब पेशेंट को सर्दी खांसी के साथ साथ थोड़ा सा बुखार भी आ जाता है। प्यास पेशेंट को बहुत ज्यादा लगता है, पर ज्यादा पानी एक साथ नहीं पी सकता, थोड़ा थोड़ा करके पियेंगे और थोड़ी देर बाद पियेंगे। पेशेंट बहुत रेस्टलेस होता है और सोने के बाद पेशेंट की तकलीफ ज्यादा बढ़ती है। नेक्स्ट जो मेडिसिन है उसका नाम है जल्सिमियम। डलनेस, डिजीनेस, ड्राउजीनेस, ये 3 इंपॉर्टेंट सिम्टम है जल्सिमियम के। पेशेंट बहुत थका थका सा लगता है, अपनी खुद की बॉडी में उनको कंट्रोल नहीं होता, ऐसे चेयर में बैठे तो ऐसे बैठेंगे, एनर्जी नहीं है उनमें, आईलिड्स बहुत हैवी हो जाते हैं, ऐसे बार बार बंद हो रहा है, खोल नहीं पा रहे, प्यास इनको बिल्कुल भी नहीं। नेक्स्ट जो मेडिसिन है उसका नाम है यूपेटोरियम परफोलिएटा। फीवर के साथ साथ बोन पेन रहता है, उठने बैठने में तकलीफ होता है, खांसते टाइम ऐसा लगता है कि गले के अंदर कुछ छील रहा है, ऐसे खांसते टाइम ऐसे गला पकड़ के खांसते हैं सपोर्ट के लिए। साथ ही साथ हेडेक भी रहता है। नेक्स्ट एक मदर टिंजर के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है जस्टिशिया। इसमें क्या होता है, सर बहुत भारी हो जाता है, हेडेक रहता है, नाक से पानी आता है, छींके कंस्टेंट निकलते रहते हैं, कुछ भी खाने में टेस्ट नहीं मिलता, स्मेल करने की एबिलिटी खत्म हो जाती है, गले में दर्द रहता है, इनको कुछ भी निगलने में प्रॉब्लम होती है, दर्द होता है, खांसी उनका बहुत सूखा होता है, कफ जमने के वजह से सांस लेने में भी तकलीफ होती है। तो ये थे कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन, और भी बहुत सारे हैं जैसे कि हिपरसल्फ हो गया, नेट्रोम्यूर हो गया, दलकमारा हो गया, उनकी अलग सिम्टम्स हैं। तो आशा करती हूँ कि मेरा ये पहला यूट्यूब वीडियो आप सबको बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को और मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। बाकी की डिटेल्स सारी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में।